हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एस के गुप्ता। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि किस सिरप को कौन सी बीमारी में लिया जाता है। यानी बहुत सारे सिरप हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे और हम लोग एक एक के बारे में देखेंगे कि कौन सा सिरप किस बीमारी में लिया जाता है और इसमें क्या कॉम्पोजिशन होता है और इसका डोज क्या रहेगा और इसको किस बीमारी में लिया जाता है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है। तो हम लोग एक एक करके बहुत सारे सिरप के बारे में इस वीडियो में जानकारी हासिल करेंगे। तो आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहे। हम लोग देखेंगे सिरप एप्टीमोस्ट। यह एप्टीमोस्ट के नाम से मिलता है। इसमें कॉम्पोजिशन क्या पाया जाता है तो हम लोग देखेंगे सिप्रोहेप्टाडिन, सिप्रोहेप्टाडिन, सोर्बिटॉल, सोर्बिटॉल, ट्राइकोलिन। यह तीन कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ सिरप होता है। इसका डोज हम लोग देखेंगे कितनी मात्रा में देना होता है इन अडल्ट, यानी जो अडल्ट होते हैं उनको 5 ml BD दिन में 2 बार दी जाती है और इन चिल्ड्रेन यानी बच्चों में 2.5 ml BD यानी दिन में 2 बार। तो जो अडल्ट होते हैं उनमें 5 ml दिन में 2 बार और बच्चों में 2.5 ml दिन में 2 बार। आगे हम लोग बात करेंगे कि इस सिरप को किस बीमारी में लिया जाता है, तो इसका यूज़ क्या होता है, कब लेनी चाहिए। तो हम लोग देखेंगे इंक्रीज एपेटाइट, भूख बढ़ाने में। इस सिरप को भूख बढ़ाने के लिए दिया जाता है। अगर किसी को भूख नहीं लग रहा है उस समय इस सिरप को चलाया जाता है। आगे हम लोग देखेंगे इंक्रीज वेट, यानी वज़न बढ़ाने में इस सिरप को लिया जाता है। अगर किसी व्यक्ति का वज़न कम है या वज़न घट रहा है तो उसका वज़न बढ़ाने के लिए इस सिरप को लिया जाता है। और आगे हम लोग देखेंगे मेनुट्रेशन, यानी कुपोषण। अगर किसी को कुपोषण की कमी होती है तो इस सिरप को लिया जाता है। तो हम लोग देख लिए इस सिरप को किस किस बीमारी में लिया जाता है। अगला हम लोग मेडिसिन देखेंगे अरिस्टोजाइम करके, यह आता है जो यह हर मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाता है। तो हम लोग देखेंगे इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है। पेप्सिन, इग, एल्बुमिन, कुक्ड स्टार्च यानी पका हवा स्टार्च, यह इन इंग्रेडिएंट से मिलकर बना होता है। इसका डोज हम लोग देखेंगे कि कितनी मात्रा में देना होता है इस सिरप को इन अडल्ट, यानी जो अडल्ट व्यक्ति होते हैं उनमें 5 ml BD दिन में 2 बार दिया जाता है और कंडीशन के ऊपर यह 3 बार भी चलाया जाता है। इन चिल्ड्रेन यानी बच्चों में 2.5 ml BD यानी दिन में 2 बार दिया जाता है। अगर सीवियर कंडीशन है उस समय इस सिरप को TDS यानी 3 बार भी दिया जाता है। डोज देख लिए, कॉम्पोजिशन देख लिए। आगे हम लोग देखेंगे यूज़, यानी इस सिरप को किस बीमारी में लिया जाता है, कब लेनी चाहिए। हार्ट बर्न यानी पेट में जलन हो रहा है उस समय, इंडिजेस्टन यानी पाचन ठीक से नहीं हो रहा है। अगर आप खाना खा रहे हैं तो पच यानी पच नहीं रहा है, पेट में पेट फूले रह रहा है, खाना बढ़िया से पच नहीं रहा है, उस समय इस सिरप को लिया जाता है। गैस यानी अगर पेट में गैस बन रहा है तो इस सिरप को लिया जाता है। तो हम लोग देखें पेट में जलन, पाचन ठीक नहीं हो रहा है उस समय, या पेट में गैस बन रहा है, या पेट के लिए सिरप बहुत फ़ायदे। नेक्स्ट सिरप हम लोग देखेंगे जो आर्बिटॉन के नाम से आता है। यह मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है तो हम लोग देखेंगे आयरन, विटामिन B12, फॉलिक एसिड। इसमें आयरन और विटामिन B12 और फॉलिक एसिड 3 इंग्रेडिएंट होते हैं। इसका डोज क्या होता है, यानी कितनी मात्रा में इस सिरप को देना होता है इन अडल्ट, जो अडल्ट होते हैं उसमें 5 ml BD यानी दिन में 2 बार दिया जाता है। इन चिल्ड्रेन में यानी बच्चों में 2.5 से 5 ml के बीच दिन में 2 बार दिया जाता है। इसका यूज़ यानी इस सिरप को किस लिए
लिया जाता है तो हम लोग देखेंगे कब लेनी चाहिए। एनीमिया या लो हीमोग्लोबिन, अगर खून की कमी हो उस समय इस सिरप को लिया जाता है। जो रेड ब्लड सेल होते हैं उसको बढ़ाने में इस सिरप से मदद मिलती है। अगला सिरप हम लोग देखेंगे जो डेक्सोरेंज के नाम से आता है। इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है? फेरिक अमोनियम सिट्रेट और साइनोकोबालामाइन फॉलिक एसिड, यह 3 इंग्रेडिएंट से मिलकर बनता है। इसका डोज हम लोग देखेंगे कितने मात्रा में देना होता है। 5 ml BD अडल्ट में दिया जाता है और बच्चों में 5 ml या 2.5 ml BD दिया जाता है। यानी यूज इसको किस लिए किया जाता है? तो एनीमिया के मरीज में इस सिरप को लिया जाता है, या अगर किसी व्यक्ति का लो ब्लड यानी ब्लड कम हो रहा है, रेड ब्लड सेल जो होते हैं वो कम होते हैं, उस समय इस सिरप को लिया जाता है ब्लड सेल को बढ़ाने के लिए। सिरप हम लोग देखेंगे जो जिंको वाइट के नाम से आता है। इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है? मल्टीविटामिन एंड मल्टी मिनरल्स होते हैं इन सिरप में। रोजेज इसका क्या होते हैं, यानी कितनी मात्रा में देना होता है इस सिरप को? अडल्ट लोगों में 10 ml BD यानी दिन में 2 बार दिया जाता है, और चिल्ड्रेन में बच्चों में 5 ml BD दिन में 2 बार दिया जाता है। इसका यूज़ किस बीमारी में किया जाता है, यानी इसे कब लेनी चाहिए? रेसेस इम्यूनिटी यानी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में, जो इम्यूनिटी है उसे बढ़ाने में लिया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को शक्कर या कमजोरी एहसास होता है तो इस सिरप को लेने से प्रतिरोधक क्षमता में मजबूती आता है, तो चक्कर और कमजोरी दूर हो जाता है। यह मिनरल मल्टीविटामिन होते हैं। सिरप हम लोग देखेंगे नीरी, तो इसका डोजेस क्या होता है, इसे कितनी मात्रा में देना होता है? इन अडल्ट 10 ml BD यानी 10 ml दिन में 2 बार, और इन चिल्ड्रेन बच्चों में 5 ml BD यानी दिन में 2 बार। यूज़ यानी इस सिरप को कब लेनी चाहिए, किस बीमारी में लिया जाता है? तो किडनी स्टोन, अगर किसी व्यक्ति को किडनी स्टोन हो गया है यानी किडनी में पथरी हो गया है, उस समय इस सिरप को लिया जाता है। यूटीआई यानी यूरिन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो उस समय लिया जाता है, या किडनी डिसीज यानी किडनी में किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन या किसी प्रकार का बीमारी है उस समय इस सिरप को लिया जाता है। नेक्स्ट सिरप हम लोग देखेंगे डाइजीन। इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम। इसमें 3 इंग्रेडिएंट पाए जाते हैं। डोजेस यानी कितनी मात्रा में इस सिरप को देना होता है? अडल्ट 10 ml BD दिया जाता है, और इन चिल्ड्रेन यानी बच्चों में 5 ml BD दिन में 2 बार दिया जाता है। यानी कब लेनी चाहिए? इंडिजेशन यानी पाचन में समस्या होने पर, यानी पाचन में किसी प्रकार का समस्या हो रहा है, खाना सही से नहीं पच रहा है, उस समय इस सिरप को लिया जाता है। गैस एंड एसिडिटी, और पेट में गैस या एसिडिटी होने पे, स्टमक अल्सर यानी पेट में छाले हो जाने पे इस सिरप को लिया जाता है। हम लोग देखेंगे लिव 52। लिव 52 के नाम से यह आता है। लिव 52 DS। डोजेस यानी कितनी मात्रा में देना होता है इस सिरप को? बिफोर लंच यानी सुबह खाली पेट 5 ml, आफ्टर लंच यानी खाना खाने के बाद 5 ml, और ड्यूरिंग यानी नाइट में रात में सोते समय 5 ml। यानी इस सिरप को TDS लिया जाता है, यानी दिन में 3 बार। यूज़ यानी इसको कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, किस बीमारी में लिया जाता है? जॉन्डिस हो गया है यानी पीलिया
उस समय डाइजेशन यानी पाचन ठीक नहीं है, उस समय इम्प्रूव एपेटाइट यानी भूख बढ़ाने के लिए इस सिरप को लिया जाता है। ऑल लीवर प्रॉब्लम यानी लीवर में किसी प्रकार का दिक्कत हो यानी लीवर के सभी समस्याओं को लिए इस सिरप को लिया जाता है। किसी प्रकार का दिक्कत लीवर में है तो इस सिरप हम लोग देखेंगे जो साफी के नाम से आता है। डोजेज इसका देखेंगे हम लोग कि कितनी मात्रा में देना होता है। तो यह TDS लिया जाता है 5 ml यानी दिन में 3 बार, सुबह खाली पेट और खाने के आफ्टर यानी लंच के बाद और ड्यूरिंग रात में सोते समय यानी TDS इस सिरप को 5 ml करके लिया जाता है। यूज़ यानी इसका इस्तेमाल किस बीमारी में किया जाता है? ब्लड प्यूरिफाई यानी खून साफ करने में खून साफ करने में इस सिरप को लिया जाता है। एक्ने यानी मुहासे हो गए हैं उसे ठीक करने में इस सिरप को लिया जाता है। और फीवर है तो उस समय इस सिरप को लिया जाता है। शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू। अगर इस वीडियो से आप लोगों को थोड़ा सा भी नॉलेज मिला हो तो कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं, या किसी प्रकार का परेशानी हो तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।